Rivian R1S, and this may be the perfect SUV. Inside, you get this giant glass roof, heated and ventilated seats, 2 screens. दोस्तों मेरे पीछे खड़ी है i10 और इसके आपको बहुत शानदार से फीचर्स दिखाते हैं आइए। और इसकी डिग्गी में हमको एक कंपनी फिटेड डंडा मिलता है, जैसे कि हमारी कहीं पे लड़ाई हो जाए तो हम इससे किसी का भी खोपड़ा फाड़ सकते हैं। आइए गाड़ी के अंदर आगे हम लोग गाड़ी के अंदर, इसके अंदर हमें कोई सनरूफ नहीं मिलती है और कुछ शानदार से फीचर्स आपको दिखाते हैं इसके, जैसे कि इसके स्कैन बटन दिया गया है, तो इससे कुछ स्कैन करना तो आप स्कैन कर सकते हैं। और गाड़ी चलाते टाइम आपको रोलर मारना है तो आप आर पे कर देंगे तो आपका रोलर जल जाएगा और इससे आप ड्रिफ्ट मार सकते हैं गाड़ी। और यहाँ पे प्रेस का भी बटन दिया गया है, इसको प्रेस को दबाएंगे तो आपके मीडिया वाले भी आ जाएंगे। बहुत बढ़िया शानदार से फीचर्स हैं और ये गाड़ी आप जरूर खरीदें बहुत ही शानदार प्राइस पर।